ये वीडियो देखो भाई, सारे बंदे रेड सिग्नल पर रुके पड़े हैं, पुलिस वाला भी खड़ा है यहीं पे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी आगे बाकी देखते हैं ये स्कूटी वाला कैसे चलने लग गया। बच गया, वो भी डर गया कि डंडा पीछे से पड़ा। बड़ी तेज लगते हैं, अगर मार देता तो सब निकलने लग गए।